एलिफेंट से रिलेटेड 3 मिथ जिन पे आप भी बिलीव करते होगे। मिथ नंबर 1 कि एलिफेंट सूंड से पानी पीता है बिल्कुल एक स्ट्रॉ की तरह। पर ये मिथ है। एलिफेंट सूंड से पानी खींचता जरूर है पर वो अंदर नहीं लेता, वो अपने मुंह में डालता है और मुंह से ही पानी पीता है। मिथ नंबर 2 कि एलिफेंट को पीनट पसंद है। पर ये भी एक मिथ है। एलिफेंट जंगल में पीनट नहीं खाता बल्कि ये उसकी डाइट में ही नहीं है। आप खुद ही सोचो, इतना बड़ा जानवर जो कि दुनिया का सबसे बड़ा लैंड एनिमल है, जो दिन के 16 से 18 घंटे खाता रहता है, उसके लिए पीनट बहुत छोटा है यार।